मैं जीत गई हूँ और ये हार चुके हैं। बहुत हैवी था, मैंने स्पोर्ट बनाना खा लिया। मेरा भी शेक रह गया लेकिन मैंने इतना पिया नहीं है। मैंने शेक पीना पूरा थोड़ा रह गया। तो लाइक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें और लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हम अगला चैलेंज कौन सा करें। तो हम आपके कमेंट करने पे हम वो चैलेंज ज़रूर लेकर आएंगे।